वाला देख सकते हैं इधर बना रहा है चाय और इसके अंदर देखो कितना पूरा मूर्छा लगा हुआ है, गंदगी है। ठीक है, ये अंदर का देखो कितना है, क्या कैसा क्या है, कितना गंदा अंदर का पूरा मूर्छा लगा हुआ है। अरे जो आदमी चाय पिएगा साला वो मर जाएगा, जीते जान मर जाएगा। और ये बोल रहा है मैं नहीं करेगा, दूसरा नहीं लाएगा, जो करना है कर लो। ये आदमी का मतलब भला कर रहा है या बुरा कर रहा है यार, जान ले लेगा आदमी का ये। कितना कितना ख़राब है ये, देखो सफा भी नहीं करता है यार, कितना ख़राब है। अरे बोला जो उखाड़ने का उखाड़ लो, ऐसा करेगा हैं, ऐसा करेगा।